अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जो आपको पता है कि GS 66 रिसीवर में आवाज़ ऑडियो की प्रॉब्लम होती है, वो आवाज़ नहीं आ रही। लोग IC भी चेंज कर देते हैं, फिर भी नहीं आवाज़ आती। उसका मसला होता है कि इसके वोल्टेज की प्रॉब्लम होती है, जो वोल्ट कम हो, इसीलिए फिर मसला बनता है कि अब ऑडियो आवाज़ चली जाती है। हम आज आपको बताएंगे कि कैसे ऑडियो आवाज़ की प्रॉब्लम को हल करें। ये देखें, हम लगा रहे हैं, वोल्ट चेक कर रहे हैं। इधर मीटर की तरफ भी देखना, इधर 3.3 वोल्ट आ रहे हैं और यहाँ पे भी आ रहे हैं, ठीक है। और जो यहाँ पे होते हैं, कैपेसिटर नहीं लगा होता है, यहाँ पे माइनस कितने 50 ही आते हैं, यानी कि एक कैपेसिटर वाली जगह होती है जो इस पे अपने ऑडियो वोल्ट नहीं आ रही है। यहाँ 3 वोल्ट आने हैं। हम यहाँ से चिमटी उठाकर डायरेक्ट करके देख लेते हैं आवाज़ आती कि नहीं। ये देखो, आवाज़ आ गई। आपने ऐसा करना है, यहाँ से सीधी तार उठाकर यहाँ पे लगा देनी है, कोई मसला नहीं। मैं आपको लगा कर दिखाता हूँ। ये देख लो दोस्तों, मैंने एक तार लगाई है जो कि यहाँ से यहाँ लगाते हैं और ऑडियो आवाज़ की प्रॉब्लम हल हो गई है, ठीक है।